चलो। गाड़ीতে বসো। ठीक है। সোবাতিয়া। Okay. तिथे बघा। तिथे बघा। Watch out! Watch out! अरे रुका बाबू, गोली मत मारा अभी। हेल्प! आजा यार, आजा, किल्ला ही बंदा, आजा। एक नंबर, आजा, किल्ला ही है वो। रिवाइव कर, आजा आजा आजा, पीछे से कूद के आजा। 3 नंबर, आजा, तू भी आजा। Watch out! आजा यार। कैंप करके बैठा हाँ, है। ऊपर ही तो है। 3 नंबर, आजा, जल्दी आ। मार ले, 1 नंबर, आजा यार। जल्दी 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 हाथ लगा। धन्यवाद भाई। वो मिल जाएगी क्या? मेडिकिट, एक मेडिकिट। मेडिकेट दे दे यार। एक मेडिकेट दे दो यार कोई। मेडिकेट भाई। Awesome. नहीं, नीचे पड़ी है, ले लेना, नीचे आ जा। अरे Watch वो out. पड़ी। I got supplies. पुढे धोका आहे। बंदा आ गया। हाँ हाँ, है शायद है। आजा आजा, मैंने रश डाल दिया, आजा। ये नंबर, आजा, मैंने रश डाल दिया। Marked a location. इंगे दर्द तो हम खा लेंगे।
Watch out! जिस पे भी रश डालोगे संभल कर डालियो, नहीं तो पूरा खा जाएगा तुम्हें। कहाँ है बंदे? नो। कहाँ है बंदे, कहाँ हैं? Watch out! बहुत बढ़िया। यहाँ से बंदे भागने का प्रयास कर रहे हैं आप, मुझे ऐसा लग रहा है। मजा आया था। नहीं जी, मेरे पास तो है। हम्म, हाँ जी है। है ले रहा। গাড়িতে বসো। बढ़िया, जान बचा लिया आप, तुमने मेरी, धन्यवाद भाई। खाई ना का करू। अरे बाबू गोली मत चलावा। গাড়িতে বসো। अरे एकदम गर्दा उड़ा देले बड़ा, मजा आ गई। कमरा में आवा। काल चद्दू। आराम से आराम से आराम से। कहाँ से पड़ी ना बता। बड़े प्लेस से मार रहा कहीं से। हाँ 7 से मार। पकड़ो साले को, भागेगा भागेगा, पकड़ो पकड़ो। ना पता नहीं, बस इनसे कर रहा था फायर कहीं से। कहाँ से मार रहा देखिए यार। इधर से जा रहा था साउंड तो, इधर से। हाँ इधर से ही मार रहा था वो। उधर ही कहीं था यार।
इधर ही कहीं था भाई। बना दी शायद उसकी Marked किसी a ने। location. देखो कैंप कर रहा है, कैंप कर रहा है। और एक चीज ध्यान रखना, जिसको खाएगा ना पूरा खाएगा। गाड़ी लेके आना जरा। बस अरे ये खा गया इसको। 4 नंबर की पेटी डाल दी। वो तू डाली यार। 4 नंबर में उधर क्या गया तो यार करने, बता रही। 4 नंबर के पास चलो। अब आएगा शायद, चल गया अगर आया तो। एरी। Marked a location. Help! 4 नंबर के पास आ जाओ। क्लिक कर कहाँ रहा है यार, ये बहुत दूर है भाई। मिल्टा से इतनी दूर क्या करने आया यार ये। ओ भाई मैं यार। अरे इधर आजा, कवर में हूँ भाई, 3 नंबर कवर में हूँ, आजा। तू दे रिवाइव दे 3 नंबर। बे यार ये बोट है क्या? अरे भैंस क्यों मारा? Don't give up. Your teammates can still recall you. फुट मत देना, रश होगा ना तुरंत।